हार तो किसी हाल में नहीं मानूंगा, क्योंकि मुझे पता है अभी टाइम लगेगा। करियर बना रहा हूं अपना, मैगी नहीं जो 2 मिनट में बन के तैयार हो जाएगी। और मैं मेहनत नहीं छोड़ूंगा, लगा रहूंगा। आएगा एक दिन जरूर आएगा, अपना टाइम आएगा, वो वाली बात है। डर लग रहा है, अभी तो खेल शुरू हुआ। अरे दिन रात एक करना पड़ती है दोस्त, घर पे बैठ के सपने हकीकत नहीं बन जाते।